लेट्स प्ले इट्स हॉट। आज हम लोग मिल रहे हैं डे 2 ऑफ द सीरीज। आज हम लोग सीखेंगे लेट्स प्ले इट्स नेचर टाइम। सो पहली और बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी जो हमको बच्चे के साथ करना है, ये देखो, ये हमारा गार्डन है। ये व्हाइट कलर के लीफ है, ये रेड कलर के लीफ है, ये डार्क ग्रीन है, वो लाइट ग्रीन है, ये फ्लोरेसेंट ग्रीन है। तो प्लीज बच्चों को दिखाओ कि नेचर इज फिल्ड विथ कलर्स। ये बच्चे के लिए हो गया फर्स्ट एक्टिविटी। सेकंड एक्टिविटी, चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, मेरे हाथ में फूलों का बास्केट है। तो आप लोग इस बास्केट में, ये देखो, नीचे सूखे हुए पत्ते जो होते हैं गार्डन में, वो कलेक्ट कर सकते हो और फिर उसको डस्टबिन में डाल सकते हो, या घास के तौर पे वापस ट्रेज में डाल सकते हो। ये बच्चों को लगता है मैं कितना सारा काम कर रहा है, बच्चे एंगेज भी हो जाते हैं, बट उसके ऊपर से ये बच्चों के दिमाग को स्लो डाउन करता है, टेम्पर्स टेंट्रम्स इसको कम करता है, और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बच्चों का क्यूरियोसिटी बिल्ड करता है। थर्ड एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी, एक है हम लोग सफिस्टिकेटेड वे में बच्चे को टम्बलर दे सकते हैं और बोलते हैं झाड़ू को पानी डालो। दूसरा हो सकता है वो स्प्रे बॉटल होता है हमारे घर में, उसमें बच्चों को बोलो झाड़ू को पानी डालो। और तीसरा तरीका होता है, ये बहुत ज्यादा मजा आता है बच्चों के करते हो, बच्चा भी भीगेगा, बट ये बच्चे के लिए बहुत कमाल का एक्टिविटी है जो बच्चों के साथ करना ही चाहिए। एंड फोर्थ एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी, बच्चों के साथ खुले घास पे चलो, भागो, बच्चे को थोड़ा गोल गोल घूमने के लिए लगाओ। इट्स सो इम्पोर्टेंट। घास अपने आप में बच्चे को ग्राउंडिंग सिखाता है, सो इट्स इम्पोर्टेंट। घास अपने आप में बच्चों को कामिंग इफेक्ट देता है, सो इट्स सो इम्पोर्टेंट। चलिए, आपको सीखना है नेचर प्ले के और कुछ आइडियाज, कमेंट कीजिए नेचर प्ले। मैं आपके साथ 2 लिंक शेयर करूंगी। एक होगा अर्ली गुरुकुल, जिसमें आप लोग बहुत अबंडेंटली आइडियाज सीखते हो, बट जो डेवलपमेंट में हेल्प करेगा। और दूसरा होगा प्ले बुक, होममेड बुक, बट वो एक्टिविटी बुक नहीं है। उसमें ऐसे आइडियाज है जो बच्चों के डेवलपमेंट पे भी काम करेगा और बच्चों को लाइफ रेडी बनाएगा।